कैसे हैं आप सब। आई होप तुम सब अच्छे होंगे हमेशा की तरह। और आज का मेरा प्लान है, मैं आज एक बिरयानी बनाने वाला हूँ, बहुत लजीज सी बिरयानी। किसी को नहीं पता था कि मैं खाना भी बनाता हूँ। यस, मैं खाना भी बना लेता हूँ। तो मैं आज बिरयानी बनाने वाला हूँ एंड देन देखते हैं कैसे बनाते हैं, कैसा बनती है। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसी लग रही है, क्या है। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखना, ठीक है। शुरू से स्टार्ट करता हूँ, देखना स्टार्ट कीजिए। बूम। आपको ये सब चीज़ें चाहिए होगा आपको बिरयानी बनाने के लिए। ये हरी मिर्च मैंने ले ली है, लंबी लंबी में कट कर दिया है, ठीक है। और प्याज को भी आपको लंबे लंबे में कट करने हैं, जैसे देख सकते हैं आप मैंने कैसे कर रखे हैं। थोड़ी सी दही चाहिए और ये लहसन, ये तो मेरे गांव के हैं। अभी पहले व्लॉग देखना, गांव गया था तो गांव के लहसन है ये, ठीक है। और ये आपको खड़े मसाले लेने होंगे, एक पैकेट काफ़ी है, ठीक है। थोड़ा अदरक चाहिए और चिकन बिरयानी है तो ऑफकोर्स तुम्हें चिकन तो चाहिए ही ना, फिर तो चिकन ये रहा, ठीक है। बाकी अभी मैंने ये सब चीज़, प्याज तो कट कर दिए और हरी मिर्च कट कर दी। टमाटर नहीं डलते बिरयानी में, तो अब देखिए, ठीक है। देखो ये मेरा व्लॉग देख रहा है डुगू। हेलो, हाय, क्या देख रहे हो आप? मेरा व्लॉग देख रहे हो? चलो ठीक है, आप देखो। लहसुन छिलने में इतनी आफत आती है ना, किस किस को आती है लहसुन छिलने में आफत, ये बताओ, कमेंट करना ज़रूर। क्योंकि भाई इतनी आफत आ गई, 1 घंटे 5 मिनट में मैंने प्याज काट दी, 10 मिनट में मैंने मिर्च काट दी, भाई लहसुन काटने में भयंकर कितना टाइम लग चुका है। हमने फाइनली लहसुन को भी कर दिया है, पीस दिया है पूरा छिल चुल के, ठीक है। देख सकते हैं आप। आपको चिकन थोड़ा मैरिनेट करने के लिए आपको थोड़ी सी इसमें दही डालनी होगी, इतनी इनफ है, ठीक है। चिकन मसाला, थोड़ी सी घर की चटनी बनी हुई वो थोड़ी सी ऐड करेंगे। तेल गरम हो रहा है, ठीक है। मैंने उसमें जीरा डाल दिया और जो खड़े मसाले आए थे वो मैंने आपको पैकेट दिखाया था वो डाल दिया। अब तेल को गरम होने देते हैं। फ्राई हो जाएगा तो उसके बाद हम इसमें चावल ऐड कर देंगे और पानी डाल देंगे। फिर ऑलमोस्ट ये मसाला इंग्रेडिएंट तैयार हो चुका है एंड देन चावल को मैंने भिगा दिया है अभी। एंड देन चावल का पानी वानी छोड़ निकाल के एंड देन फिर इसमें डालेंगे और बॉईल होने देंगे, ठीक है। मैंने चावल ऐड कर दिया, ठीक है। और अभी इसमें पानी डालेंगे। ये फाइनली रेडी हो चुकी है जहाँ तक मुझे पता है। चलो देखते हैं। दिखने में क्या टेस्टी लग रही है। ये रेड रेड मैंने फूड कलर डाला था, कोई ये मत सोचना ये रेड रेड कैसे हो गया, तो फूड कलर है वो। कैसी है? वाओ, सो यम्मी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें ज़रूर। तो तब तक के लिए चलते हैं, बाय।